नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं प्रोफेशनल रिपेयर चैनल। मैं आपका अपना दोस्त संजय पांडे। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि दोस्तों अभी हमारे पास जो रिक्वेस्ट है वो सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है, जिसमें कस्टमर ने गलती से उसका जो स्पिन वाला टब जिसमें हम लोग कपड़े को सुखाते हैं वो वाला टब जो है उसका ब्रेक हो गया। ब्रेक होने का रीज़न क्या है कि अगर आपने जो है कपड़े जब भी आप डाल रहे हैं तो उसके ऊपर स्पिन का कवर रख के हमें उसको प्रेस करना होता है, बट ये गलती जो है कस्टमर ने कर दिया है। उसको ऐसे ही डाल के कपड़े को चलाने की वजह से उसका जो ड्रम है वो ब्रेक हो गया है। तो अभी हमने उसके साथ अपने साथ ये ड्रम जो है पीछे हमने बॉक्स ले लिया है, कैरी कर लिया, और अभी हम लोग इसको रिप्लेस करेंगे। और तब तक वीडियो में आप बने रहिए। आप देखिए कि इसका ड्रम जो हम लोग रिप्लेस करते हैं उसको किस हिसाब से रिप्लेस करते हैं, उसके अंदर का जो मैकेनिज्म होता है वो क्या होता है और वो किस तरह से आपके कपड़े को सुखाता है। तो चलिए शुरू करते हैं, विजिट करते हैं सीधा कस्टमर के घर पर। जैसे कि दोस्तों अभी हम लोग पहुंच गए हैं कस्टमर के प्लेस पे, और ये वॉशिंग मशीन है जिसका जो है स्पिन वाला टब ड्रम जो है वो टूटा हुआ है। जब भी कपड़े सुखाते समय गलती से कपड़े का वेट ज़्यादा होने की वजह से कपड़े ऊपर आ गया और ये साइड से घूमते हुए इसका जो है बैलेंसिंग रिंग प्लस ये ड्रम टूट गया। और अभी हम लोग अपने साथ ये जो है ड्रम जो है आज से 3 से 4 दिन पहले हमने इसको ऑर्डर किया था और ड्रम आ चुका है। और अभी हम लोग इस ड्रम को फिक्स करेंगे। ड्रम फिक्स करने के लिए जैसे कि सबसे पहले हमने मैच कर लिया कि कौन सा ड्रम है और कौन से उसमें ड्रम का साइज़ है और कौन से उसका पार्ट कोड है। वो सब कुछ करने के बाद हमने ड्रम सेम लेके आया, चूँकि इसको ओपन करके हमें इसके अंदर फिक्स करना, अगर कलर कोड ये सारी चीज़ों की प्रॉब्लम होगी तो फिर लगाने में भी प्रॉब्लम हो सकती है। और अभी जैसे कि आप देख रहे हो ये, और इसके लिए अभी ये 2 स्क्रूज इधर पे हैं, ये वाले स्क्रूज हम लोग ओपन करेंगे, बीच का स्क्रूज ओपन करें और साइड पे 2 स्क्रूज हैं इसको ओपन करें, और पीछे जो ये वाले 2 स्क्रूज हैं हमें इसको ओपन कर लेना है। और जब ये सारे स्क्रूज ओपन करेंगे तो हमारा ये जो ऊपर का कंट्रोल होगा और कंट्रोल पैनल को ओपन करेंगे, इसके अंदर हमें यहाँ पे पेच होगा जो कि हमें खोलना है। जब भी हम लोग इसको खोलेंगे तभी जो है ये ऊपर का कंट्रोल असेंबली जो है ऊपर उठेगा और हमारा इनर ड्रम जो है बाहर आएगा। और इनर ड्रम बाहर करने के लिए अभी हमें और भी चीज़ें कुछ खोलनी है। पीछे का जो है बैक पैनल को हम लोग इस तरह से ओपन करेंगे। बैक पैनल को ओपन करने के बाद जो हमारे स्ट्रिप है, स्ट्रिप को भी हमें निकाल देना है, क्योंकि हम लोग ऊपर का जो कंट्रोल पैनल है उसको उठाएंगे तभी हम लोग अंदर ड्रम, इसके अंदर इसका ड्रम भी बाहर निकाल पाएंगे। और ड्रम को, स्ट्रिप को ओपन करने के बाद हम लोग दूसरा क्या करेंगे, जो हमारा इनर ड्रम है, जो स्पिन वाला ड्रम है, स्पिन वाले ड्रम को लूज़ करने के लिए जो इसका सापट है और हमारा मोटर है उसकी पुल्ली के बीच से कनेक्टेड एक नट लगा हुआ है, उस नट को हम लोग को इस तरह से ओपन करना 10 mm की। जैसे हम एंटी क्लॉकवाइज करेंगे उस टाइम पे ये ओपन हो जाए, चूँकि ये प्रॉपर कनेक्टिविटी रहता है जो कि आपकी मोटर से ड्रम के बीच में पुल्ली जो है उसको प्रॉपर कनेक्ट करती है। जब भी हमारी मोटर रोटेट करती है पुल्ली के माध्यम से जो ड्रम को एक ही डायरेक्शन में रोटेट करती है। तो अभी हमने इसको लूज़ कर लिया। लूज़ करने के बाद अभी जो इसका कंट्रोल असेंबली है उसको हम लोग उठाएंगे। अभी हम लोग इस कंट्रोल असेंबली को इस तरह से उठाएंगे। जब भी हमने पीछे के, बगल के और इसके तीनों नट्स को, सारे नट जो इसके अंदर स्क्रूज लगे हैं उस स्क्रूज को हमने रिमूव कर दिया है। रिमूव करने के बाद जैसे कि आप देख रहे हो ये इसका स्पिन वाला जो है इनर ड्रम ये ब्रेक हो गया। तो अभी हम लोग इसको इस तरह से निकाल लेंगे। और निकालने के बाद जो है सेम जो है, जैसे जो कि हमें इसमें दूसरा जो लगाना है वो सेम टू सेम होना चाहिए, नहीं तो उससे क्या होगा, सेम टू सेम अगर नहीं रहेगा तो एक तो आपका जो लेबल होता है, अगर इससे छोटा ड्रम डालेंगे तो इससे बड़ा ड्रम हो जाएगा तो साइड साइड से वो टकराएगा। अभी तो सेम टू सेम जो है इसके अंदर ड्रम अभी हम लोग इसके अंदर फिट करेंगे। फिट करने के बाद फिर इसके अंदर कपड़े को डालेंगे। कपड़े को डाल के सुखा के सब कुछ एकदम विस्तार से हम लोग इसको देखेंगे। तभी अभी जैसे कि हमने उसको अंदर का जो ब्रोकन जो ड्रम था उसको भी हमने निकाल लिया, और निकालने के बाद जो है अभी ये जो नया वाला ड्रम है अभी हम लोग इसके अंदर डालेंगे। डालने के बाद जो उसकी बीच की जो बैलो है, बैलो को भी देख लेना कि बैलो फटी है कि नहीं है लगाने से पहले। तो हमने एक बार उसको लगाने समय हमने पहले देख लिया था। तो अभी हम लोग इस वाले ड्रम को उठा के इसके अंदर डालेंगे, और अंदर जो ये बैलो है, बैलो को प्रॉपर जो सॉकेट है उसको हमें ध्यान देना है। जो बैलो जहाँ से बैलो से इसको, चूँकि कभी क्या होता है बहुत सारे लोग इसको डालते हैं और डालने के बाद ऊपर से ज़्यादा ताकत लगाने की वजह से बैलो फट भी जाती है। तो जो आप जब ये ड्रम को आपको फिक्स करना है तो बैलो के बीच में जो स्लॉट्स बने हुए हैं स्लॉट्स में आपको प्रॉपर तरीके से डालना है, उसके साथ बिल्कुल भी ताकत की आजमाइश नहीं करना है। स्मूथली आप अंदर डालोगे तो अंदर ही चला जाएगा, और अंदर जाने के बाद जो पुल्ली है और उसकी सॉकेट को बीच में कनेक्ट करके हमें कस देना है। और जब भी आप कस दोगे, कसने के बाद ये जैसे कि आपका ड्रम है प्रॉपर एकदम स्मूथ जो है रोटेट होना शुरू हो जाएगा। क्लॉक और एंटी क्लॉकवाइज दोनों साइड रोटेट करके आपको देखना है, और देखने के बाद जो है
जैसे कि आप देख रहे हो ये स्क्रूज हैं, स्क्रूज को फिर से आपको अच्छी तरह से टी से कस देना है, चूँकि मेन वही होता है जब भी वॉशिंग मशीन को घुमाने की ज़रूरत पड़ती है। उसके साथ साथ जो इसके अंदर पार्ट्स यूज़ होते हैं, ये हमारा टाइमर, वॉशिंग टाइमर होता है, और ये हमारा ड्रेन सेलेक्टर, और ये स्पिन का टाइमर, और स्पिन के टाइमर के साथ साइड पे इस पर बजर लगा होता है। जब भी आपकी वॉशिंग मशीन का प्रोग्राम खत्म होता है तो आपको ये इंडिकेट करता है। ये सारे पार्ट्स इसमें जो बेसिक पार्ट्स जो रहते हैं, जैसे कि हमने बताया ये वाला साइड पे आपका वॉश टाइमर है, स्पिन टाइमर है, और बजर है, और ड्रेन सेलेक्टर है। जब भी हम लोग चेंज करते हैं, इस कनेक्टर को हम लोग कंट्रोल पैनल को सेम टू सेम इस तरह से कनेक्ट कर देंगे। और अभी इसके बाद हम लोग जो इसको, इस वाले ड्रम को हमने चारों तरफ से देख लेना है प्रॉपर तरीके से है कि नहीं है, एक दूसरी तरह टच हो रहा है नहीं हो रहा। और जैसे कि आप देख रहे हो ये वाला जो स्पिन वाला ड्रम था जो कि ब्रोकन हुआ था, हमने उसको जो निकाला है, इसके ऊपर जो एक ऊपर के साइड आप देखते हो जो वाइट कलर की लगी बैलेंसिंग रिंग होती है, और जो कि इसकी स्पिन में जब भी आप वॉशिंग मशीन घूमती है तभी इसको बैलेंस करने के लिए यूज होती है। और अभी हमने वॉशिंग मशीन को जैसे कि आप देख रहे हो चला दिया, और ये हमारा वॉश वाला सेक्शन होता है, और वॉश वाले सेक्शन को भी हमने चला दिया। आप जैसे कि देख रहे हो कपड़े इसमें क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज रोटेट हो रहे हैं। ये हम लोग कस्टमर को एक्सप्लेन करेंगे, जो गलती कस्टमर ने पहले किया है वो गलती अभी इसमें ना करे, तो इसका पूरा डेमोस्ट्रेशन करेंगे। यूज़ करना है तो इधर आपको कपड़े डाल देने हैं, इसके अंदर कपड़े जैसे आपने डाल दिया है, डालने के बाद इसको बंद कर देना है। बंद करने के बाद यहाँ पे जो ये लिखा हुआ है कि जो कपड़े इसके अंदर आपको धुलना है वो कौन से टाइप के कपड़े हैं। ये जो है डेलिकेट, जो इसका मतलब डेलिकेट का मतलब होता है जैसे पार्टी वार्टी कपड़े, सितारे उतारे वाले कपड़े हैं तो इधर कर देना है। जेंटल में आपके सॉफ्ट कपड़े हैं उसके लिए है। नॉर्मल में आपके नॉर्मल कपड़े जो आपके रोज़मर्रा के कपड़े हैं उस टाइप के कपड़े, और स्ट्रॉन्ग में जीन्स उन से कपड़े हैं। तो मोस्टली जो ज़्यादातर जो रहेगा आपको नॉर्मल रहेगा, तो आपको नॉर्मल पे रख लेना है। और ये इसका जो ये वाला जो रहता है कि जो कपड़े आपको धुलने हैं वो कितना टाइम आपको धुलना है, 0 से लेके 15 मिनट आपके, ये जो रहेगा आपका डेलिकेट से या जेंटल या नॉर्मल में आपको यहाँ तक लगाना है टाइम। ऐसे आप कर दोगे तो ये 15 मिनट का आपका टाइम लग गया। और 15 मिनट से जैसे इसको घुमा के आप 35 मिनट आपने कर दिया, तो जो आपको ये बाकी जो ये टाइम जो आपका 20 मिनट का लगा, ये 20 मिनट आपके कपड़े को भिगा के रखेगा। 4 मिनट भिगाएगा, 1 मिनट रोटेट करेगा, 4 मिनट भिगाएगा, 1 मिनट चलेगा। तो ऐसे करके यहाँ से यहाँ तक करेगा। फिर इसके बाद 15 से 0 तक क्लॉक और एंटी क्लॉकवाइज घुमाएगा, ठीक। तो उसके बाद फिर क्या होता है, जब भी यहाँ का वॉश हो गया तो इसके अंदर जो पानी है उसको आपको ड्रेन करने के लिए इस वॉश वाली सिलेक्शन को इधर से ऐसे घुमा देंगे, तो ये पानी जो इसके अंदर रहेगा पानी निकल जाएगा। और फिर इसमें आपको दोबारा पानी भर के इसके अंदर ही आपको यहाँ पे खंगाल लेना है। खंगालने के बाद फिर आपको इसको ओपन कर लेना है, स्पिन वाला ओपन करके कपड़े इसके अंदर डाल देने। कपड़े कभी पूरा भरना नहीं है, कपड़े इसके अंदर इतना कपड़े आपको डालना। जब भी आप कपड़े डालें इसके अंदर जो ये वाला सेफ्टी से इसको आपको प्रेस कर देना है, क्योंकि कपड़े इसके कपड़े जो है बाहर जो है ना जाएं। कपड़े बाहर जाएंगे तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगी, पानी ड्रेन आउट नहीं होगा, मोटर बर्न हो सकती है। इसको डालने के बाद फिर सेफ्टी को आपको बंद करना है, फिर इसको बंद करना है। और यहाँ से आपको नॉर्मल अगर स्पिन चाहिए होगा, जैसे अगर जेंटल टाइप का स्पिन चाहिए तो आपको 4 मिनट रख देना है, 4 मिनट का। और 6 मिनट में आपका ये नॉर्मल रहेगा। और अगर बहुत ज़्यादा हैवी या गंदे कपड़े हैं तो आपको 10 मिनट कर देना है, ठीक है। अभी वो डालना है आपको। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को मोस्टली सब्सक्राइब कर दीजिए। ऐसे आपको इन्फॉर्मेटिव वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पे आपको मिल